कार शो का अनोखा अनुभव। सूरज की चमकदार किरणें शहर के नए कार शो के उद्घाटन पर बिखर रही थीं। हर साल की तरह इस बार भी शहर के सबसे बड़े मैदान में इस शो का आयोजन किया गया था। महंगे ब्रांड्स, शानदार डिज़ाइन और आधुनिक तकनीक वाली गाड़ियों का प्रदर्शन देखने हजारों लोग जमा हुए थे। राहुल, जो हमेशा से कारों का शौकीन था, सुबह सुबह अपने दोस्तों के साथ वहां पहुंच गया। कार शो में हर तरफ चमचमाती गाड़ियां, जगमगाती Once I was 7 years old. My